आप आवाज देख। हेलो गाइज, आज के अपने एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। और मैं संकेत, और आज हम अपने इस ट्रैक्टर पे खतरनाक मॉडिफिकेशन मॉडिफाई करने वाले बहुत ही खतरनाक, जिसको करने के लिए 40-50 हज़ार लगते हैं। वो सिर्फ हम 300 के आसपास 300 में मॉडिफाई करने वाले। और क्या मॉडिफाई दिखाता हूँ मैं आपको। और ये अपने पास टर्बो की सिटी है, और ये टर्बो की सिटी साइलेंसर में पहले लगाएंगे। और पहले तो साइलेंसर अपना थोड़ा तिरछा है, सीधा करते हैं साइलेंसर ये नट ढीला करके। और पहले ट्रैक्टर का जो साउंड है वो साउंड सुनाते हैं आपको, कैसा साउंड आता है। फिर टर्बो लगा के बाद क्या साउंड है वो सिर्फ वो भी सुनाएंगे आपको। पहले अपना ट्रैक्टर का साउंड ऐसा है, फिर बाद में हम ट्रैक्टर के साइलेंसर पे टर्बो सीटी लगाएंगे। उसके बाद आप को जो साइलेंसर का आवाज़ है बहुत ही चेंज होने वाला है, यानी कि टर्बो जैसा स्वाद आने वाला है, यानी कि टर्बो जैसा फील होने वाला है ट्रैक्टर में। और पहले हम इसको सीधा करते हैं। और किन किन भाइयों को टर्बो साउंड पसंद है और किन भाइयों को टर्बो साउंड पसंद नहीं है। अपना ट्रैक्टर ये नॉन टर्बो ट्रैक्टर है, और हम अभी इस पे टर्बो सीटी लगा रहे हैं। और अब टर्बो लगाने का वक्त आ चुका है। और अपने पास ये टर्बो इसकी प्राइस 270 के आसपास है। और ये मैंने अमेज़ॉन से बुलाया है। और अभी ये टर्बो की सिटी बाइक पे लगाएंगे, अपनी जो स्प्लेंडर बाइक है उस पे लगा के दिखाएंगे। और अपनी ये स्प्लेंडर बाइक अभी इस पे लगा के दिखाए देते हैं। और ये स्टैंड ऊपर करना पड़ेगा, सेंसर है। और स्टैंड जब नीचे रहेगा तब गाड़ी चालू नहीं होती। आप आवाज़ देख सकते हो। और आप देख सकते हैं जो टर्बो की सिटी का आवाज़ है, साउंड है, वो भी मोटरसाइकिल पे भी बहुत अच्छा लगता है। कम रेस पे अभी कम रेस है, और थोड़ी बढ़ाई है अभी फुल कर। और अब लगाएंगे अपने ट्रैक्टर पे। और शुरुआत करते हैं अपने ट्रैक्टर पे लगाने के लिए। और जो वक्त आए अभी ट्रैक्टर पे लगाएंगे। और अभी जो वक्त आए वो अभी अपने टर्बो सिटी को लगाने के लिए। और लगाते हैं अभी अपने टर्बो सिटी को। पहले इस नट को थोड़ा सा ढीला करते हैं। ये 10 नंबर का पना। और अभी अपनी टर्बो सिटी फिट हो चुकी है प्रॉपर तरीके से। और अभी करेंगे ट्रैक्टर को चालू। और आप आवाज़ भी सुनो।
आप आवाज़ भी सुन सकते हो। और आप जो टर्बो सिटी का आवाज़ है वो देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया है। और टर्बो जैसे फीलिंग हो रही है अभी, यानी कि आवाज़ में बहुत ही अंतर आ चुका। और देख सकते हो आप साइलेंसर दूर से आप आवाज़ देख सकते हो। तेज़ बढ़ाओ और देख सकते हो आप क्या परफॉर्मेंस है। बढ़ाओ, फुल करो और कम करो। और देख सकते हो आप टर्बो सिटी का जो साउंड है। और हम अभी ट्रैक्टर को चालू करते हैं और देख सकते हैं आवाज़ ट्रैक्टर के ऊपर जब बैठते हैं उस वक्त जो फीलिंग होती है वो देख सकते हैं आप। और अपनी जो टर्बो सिटी वो लगा के हो चुकी फाइनल अभी। और आप देख सकते हो फिटिंग कैसी हुई है। एक फिटिंग भी दिखाई है और बहुत ही अच्छी तरीके से फिटिंग हो चुकी है अपने टर्बो सिटी की। और जो आवाज़ में बहुत ही अंतर आ चुका है और सिटी जैसा आवाज़ मारने लगा है अभी टर्बो अपने टर्बो की सिटी। और अपना ये ट्रैक्टर नॉन टर्बो है, जॉन डियर 5050D। ये ट्रैक्टर नॉन टर्बो ट्रैक्टर है। और देख सकते हो आप फिटिंग हो चुकी है प्रॉपर अपनी। और ये अपने को पड़ी 270 रुपये में। और आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो और चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो।